ये कैट हमेशा उदास रहती थी। एक दिन ही अपने विंडो के पास बैठी थी, तभी इसके पास एक तोता उड़ के आता है। लेकिन ये तोता बहुत कमजोर होता है और छोटा होता है। सबसे पहले कैट इसको खाना खिलाती है और इसके साथ डांस करने लगती है। तब ये दोनों थक हार के बेड पर लेटे हैं। कुछ दिनों बाद कैट पैरट को खुले विंडो के पास छोड़ देती है और वो खुद बेड पर सो जाती है। तभी तोता उदास हो जाता है और वो जाता है। जब बिल्ली सुबह उठती है और देखती है कि मेरा तोता घर पे नहीं है, तो फिर से उदास हो जाती है और रोने लगती है। आपने फिर से लाइट सब्सक्राइब नहीं किया?